हुणे जागे हुए हैं जी। हाँ जी, बस क्या करो। अच्छा इसका मतलब है नाश्ता हूँ कर सो जुली दें जी तकड़े हो नाश्ता क्या राज भाई और अपनी कोठी ना काम कराई रहे दो स्टोरियां मुकम्मल हो गई एक कहाँ जी माशाल्लाह सारा मकान है ना जड़ा तैयार हो गया जी तक कहाँ जी माशाल्लाह कंडूली साड़ी है ना जी ये लगी भी है बाकी इस साइड भी बल्ला कंडूले नहीं है इधर भी आन है तो कहाँ लगी हैं बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम जी उम्मीद करना कि देश वाले तो प्रदेश वाले सारे ठीक ठाक हो सन है खरीत नाल हो सन ते अल्लाह ताला ने इज़्ज़ो अमान विच हो सन ते तुस तकने पे जी अपना फैमिली यूट्यूब चैनल अदिल कश्मीरी व्लॉग ते भैन भरा सुन नवें ते सोहने ते खूबसूरत व्लॉग नाल हाज़र है ते जिस तरह कि तुस असां इस तो पहले व्लॉग तक असी सारा सफ़र सी ब्लाक की तरफ उस साइड गए असां ते बाकी उधर आपे भी नज़ारे किते तुसा भी नज़ारे कराए ते बाकी अज अस घर सां अज अस उधर लां गए जिद्धर जाना सी रैत हो गई सी ते इंशाल्लाह हुन सुबह साढ़ा सफ़र है जेह्ड़ा ओह् स्टार्ट होसी कुद्धर पंजाब वाली तरफ ते उधर भी जिसां उधर भी बकायदा वीडियो बनासां चेक करासां ते इंशाल्लाह जुस्सां ते वीडियो भी लासां जितनी भी हैन साढ़ियां बाकी सारियां वीडियो लासां इस तो पहले साढ़ियां जितनी वीडियो बनदियां ने इंशाल्लाह कोशिश करसां कि असां वीडियो सारियां लां फिर मुड़ी नाल जितनी वीडियो बनासां वो भी लासां अज असां अपने इधर घर ही मौजूद सां ते इस साइड जिस टाइम आखिरी व्लॉग बनाया सी उस टाइम दा मौका बिल्कुल छोटियां छोटियां सन बल्कि थोड़ियां थोड़ियां होइयां सन ते हुण अल्हम्दुलिल्लाह जी हमारे बैकग्राउंड नज़र आ रही सन मक्कां ते नाल खुम्मां भी ते अल्हम्दुलिल्लाह मकाना ने कम्म क्लियर होई गया अज थोड़ा जा विजिट करासां फिर असां पंजाब विच मुड़ी असां ते फिर एक पूरी वीडियो बनासां फिर ओह् असां की चेक करासां ते उस तो पहले तुसेंगी दस्सने आं वे खुम्मां वगैरह भी लगियां ओह् भी चेक कराने आं बाकी कोई होर बल्लां शल्लां खीरेआं आह्लियां कंडोलियां आह्लियां ओह् भी दस्सने आं ते एह् तक्को हां जी माशाल्लाह जी इस साइड न जड़ियां खुम्मां तक्को हां जी नाल लगियां ते तकरीबन हफ्ते खंडे खुम्मां तैयार हैं फिर खुम्मां पकासां ते खासां इंशाल्लाह ते बाकी इस साइड तक्को हां देसी खीरे दियां बल्लां असां लाइयां ते बाकी इधर भिंडियां वगैरह भी भिंडियां ने भी बूटे लाए हुए ते इस साइड माशाल्लाह एक चीज़ मैं तुसेंगी होर दस्सना आं तुसां तक्को हाला ये जिस चीज़ से तैयार होनी है ना तो माशाल्लाह जेह्ड़ा इसमें टेस्ट होना ना अपना ही होना कंडोली तुसें चेक कराने आं ते एह् तक्को हां जी माशाल्लाह कंडोली साढ़ी है जेह्ड़ी ये लगी भी है बाकी इस साइड भी बल्लां कंडोली नहीं है इधर भी आन है तक्को हाँ लगी हैं तो बाकी इस साइड या नाल तक्को लगी है मक्क नाल ही खुम्मा तो इस टाइम ना जड़ा व्यू है ना बिल्कुल सरसब्ज है तो गर्मी भी ठीक ठाक है अज चढ़ भी ऐसी तो चलो व्लॉग अपना स्टार्ट करने हैं फिर जुलने हैं छत्तै पर तो तुसां कि अपनू भी नज़ारा कराने बाकी सारा तो बाकी व्लॉग स्टार्ट करना तो पहले जितने भी भैन भ्रा चैनल पर नए मैंने सारे की रिक्वेस्ट है फटाफट चैनल की सब्सक्राइब करी गिनो ताकि उसमें की मज़ीद अच्छे वीडियो नोटिफिकेशन अच्छना रहे अच्छा जी व्यूअर्स सब तो पहले ना उनसे थोड़ा जा बुनू नज़ारा कराने फिर छत्ता जुलने तो फिर जरा सफ़र उसी इंशाल्लाह आई जुम्मे का दिन है तो पहले जुम्मे की तैयारी वगैरह करसा फिर जुस्सा सा प्यालना तो उधर जुलने ने भी नाल सा कि कोई ना सीन चेक करासा तो सब तो पहले ना थोड़ा जा नज़ारा करो हाँ तको हाँ जी माशाल्लाह सारा मकान है ना जड़ा तैयार हो गया जी तको हाँ मुमटी असां डबल बनाई छोड़ी है ऊपर कश्मीर ना झंडा लगे माशाल्लाह जी तो बाकी हूँ जुलने आना छत्तै पर छत्तै उस भी नज़ारे कराने हैं तो बाकी फिर जड़ा ये व्लॉग उसी ना असें एक बार इंशाल्लाह ना कि टूर करासां अपने मकान ना असां क्या कुछ बनाया तो बाकी हूँ जुलने आना छत्तै पर अच्छा जी व्यूअर्स आई गए असां छत्तै पर तो हूँ सा कि इत्थों नज़ारा कराने बाकी एरिया ना तो फिर चलने हैं जी घरै दी तरफ तो कहाँ जी माशाल्लाह इस साइड चेक करो हाँ यह कोई एरिया सारा मक्क वगैरह निसरी भी खुम्मां लगी हैं मोटरसाइकिल बुनू भी चेक रहा तो कहाँ जी बाकी है कोई एरिया है साढ़ा ग्रां तक मुमटी साड़ी डबल बनी गई है पर कश्मीर का झंडा इस साइड भी तक साढ़े बहुत ही प्यारे भाई शराज भाई और अपनी कोठी ना काम कराई रहे दो स्टोरियां मुकम्मल हो गई एक रह गई है उसका भी काम स्टार्ट है कोई एरिया साढ़ा जी तक हाँ माशाल्लाह जी ज़बरदस्त व्यू नज़र आ रही उसी इस साइड भी मैं जुड़ने कि नाल इधरों भी चेक कराने क्या कोई व्यू
या कोई नज़ारे आई रहे तको हाँ जी वो साइड से तको हाँ कितने डूंगे झाड़ जड़े ना ये चढ़े हुए इसका मतलब है भाई गर्मी भी नहीं आया तो जी बारिश है वो भी ऐसी तकने सो पसीना वगैरह भी आया तो जनाब गर्मी ठीक है चलो अल्लाह पाक अपनी रहमत बरसां तो थोड़ी जी गर्मी घट है तो बाकी सुबह साढ़े सफ़र है इंशाल्लाह स्टार्ट हो सी तो वीडियो वगैरह बनासा उम्मीद करता कि उस व्लॉग पसंद कर सो व्यूअर्स तक हाँ बारिश भी नाल थोड़ी थोड़ी लगी हुई है सारा सफ़र है ना जरा वो स्टार्ट हो गया माशाल्लाह मौसम तक कितना प्यारा अगर जिले नज़ारे के व्यू माशाल्लाह मजवाल एरिए ने ज़बरदस्त क्या बात है अच्छा जी व्यूअर्स कुछ ऐसा जी भ्याला तो इस साइड जी कदई वाली साइड ठीक ठाक बादल चढ़े हुए लगना उधर बारिश है तो कहाँ जी इस साइड जरा बहुत बादल चढ़े हुए तो कहाँ माशाल्लाह जी अच्छा जी व्यूअर्स आई गया असा जी दिहाड़ी बाग असा मैं तो मुर्शद होए बाकी दुकान बंद है बाहर आई दिया तो खत बनाने बाकी फिर कोई क्या तैयारियां होंगे साड़ियाँ वो भी दसने मुर्शद साढ़े नाल नाल सांभा कर रहे हैं तो बाकी कोई है कोई व्यू दिहाड़ी बाग होना तक माशाल्लाह मुर्शद अस्सलाम वालेकुम वालेकुम सलाम क्या हाल है जी खैर है ठीक हो कैसी सेहत तबीयत आला सब खैर मेरा ना लगना हुने हुने जागे हुए हैं जी बस क्या करो अच्छा इसका मतलब है नाश्ता हूँ कर सो जुली दें जी नाश्ता क्या कोई बनना था क्या निज़ाम है क्या है चलो जी हूँ खत वगैरह कराने ना तो उस तो बाद फिर जुले वापस मुड़ी दे फिर बाकी क्या कोई रूटीन है वो भी चेक कराने अच्छा जी वो बस रेडी शेडी मेरा मुख्य जो है वो बाजारों में चक्कर लगा सी बाजार दे रहे सन तो चीज़ा के नहीं असर मुझसे दिया वाला ना लिखे पार्क थोड़े पार्क मतलब वापसी प्लस मुड़ी ना घर क्या है जी नाल तकने हाँ भाई बाहर इतना खुले क्या चक्कर है क्या सिस्टम है इस टाइम अस पूरा कोचिंग आने तक हाँ जी इस टाइम कोई एडा रश शश नहीं बाजार चलो जुले बाजार हाँ जी बाजारा चाहिए असा जुमे ना दिन सी कोई नहीं बाजारा च रश वगैरह कोई नहीं बस टमाटम आई जाए बाहर खुली पट्टी सकने बाकी जुलना पे साढ़े पर घड़ी आती सी सब बदी सी छोटी चलाना ये थोड़ी बड़ी है बाकी की और चीज़ा किनिया सन अच्छा जी वो बुनू शहर जो कम मुकाई तो जाहिर इस घर तो मैं बाईपास पर जुलने नाल से बाईपास ने नज़ारे कराई सुना असा की इनका चाहिए अस 2 दिन निकियां मारे तो वो भी दुकान खुली हुई है मैं उत्था भी पता करिए मैं फिर जुले वापस तक जुले वापसी में बाईपास का नज़ारा कराने अच्छा जी वो जाहिर असा जी वापस मुड़ी है तक हाँ बाईपास की क्या जरूरत लाता है शहर जी थोड़ा बहुत बस ट्रैफिक मुक्की होगी है मैं तो मुर्शिद को वापस जा रहे हैं घर है मुर्शिद क्या गल है बस अपनी चीज़ा बनाई नहीं रहे सारिया क्या है इस तरह मतलब सुबह का परसों खैर अगर क्या साड़ी पक्की है क्या है इंशाल्लाह जी और इंशाल्लाह जी गुलाब बहुत मज़े ने अक्सर गुलाब में बाकी ना सारे वो भी असा लासा सारे ये लासा फिर हो सकता है इंटरनेट चली गए फिर बकायदा ब्लॉग लाया कर मुसलमानों को ब्लॉग लेने के छुड़ गया क्या आने उम्मीद करना है कि जो अच्छा ब्लॉग है सब बहुत ही ज़्यादा पसंद किया उसी जितने भी घना चैनल जो हैं ना सारे रिक्वेस्ट है फटोफट चैनल की सब्सक्राइब करिए लोग ताकि सब मसीद अच्छा वीडियो नोटिफिकेशन अच्छा रहा चैनल की लाजमी सब्सक्राइब करना तो वीडियो लाजमी शेयर कर दी है मीडिया की बहुत याद रखे अल्लाह सोने वाला है इंशाल्लाह अल्लाह सोने वाला है।